सो हेलो गाइस, मिस्टर टेक्नो क्रिएशंस का आपको स्वागत है। आज हमारे साथ है हमारा भाई मिस्टर कार्तिक। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल मिस्टर टेक्नो क्रिएशंस। सो गाइस, कैसे हो आप सभी? आई होप आप अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, सेफ होंगे, अपने घर पे होंगे। आज हम आगे ये एयरसॉफ्ट राइफल लेके आज हम एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। थम्स अप वर्सेस ये एयरसॉफ्ट M23 गन, मॉडल 23 गन। चलिए दोस्तों, इसको टेस्ट करते हैं। बैंग। सो गाइस, ये है हमारा एयरसॉफ्ट गन का बुलेट्स है। इसको हम पहले लोड कर लेंगे।